Hi guys, welcome back to another video. My name is Hitatsa. Welcome back to our YouTube channel Classy Techno. Today I am showing to how to make typewriter effect in Filmora 9. वीडियो को स्टेप बाय स्टेप पूरा देखो तो ही समझ में आएगा। इस वीडियो में मैंने आपको कैसे समझाया है कि कैसे एडिट किया है। तो लेट्स स्टार्ट इट। सबसे पहले टाइटल में जाइए। टाइटल में जाके टाइटल को ड्रैग एंड ड्रॉप कीजिए टाइमलाइन में। टाइटल पे डबल क्लिक करें और एडवांस पे क्लिक करें। टाइटल को डिलीट कर दीजिए। ये नया टाइटल को इंपोर्ट कीजिए और कोई भी नाम लिख सकते हैं। मैं लिख रहा हूँ क्लासी टेक्नो। एनिमेशन में जाके टाइपराइटर एनिमेशन सिलेक्ट कीजिए और इस एनिमेशन को मैंने सेट किया है वैसे सेट कर दीजिए आप। और ओके कीजिए एक बार और एक बार ओके करें। नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने साउंड इफेक्ट दिए, इसको डाउनलोड कर ले और नीचे टाइमलाइन में ड्रैग एंड ड्रॉप कर ले और एक्स्ट्रा साउंड को कट करने के बाद डिलीट कर दीजिए और ये आपका साउंड इफेक्ट हो गया सेट और ये आपका टाइपराइटर एनिमेशन हो गया।